لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المكي المدني القرشي الغربي الأمي البطحي الهاشمي سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبي قلوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد رسول الله محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وجلالتهم وسخاوتهم وعظمتهم وعطشهم ومحافلهم ومجالسهم وذكرهم وحقهم وبيانهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حسین منی وانا من الحسین صلوات پڑھ دے حضرات حضرات گرامی قدر عزاداران حسین مظلوم کربلا ماتمداران غازی ابو الفضل عباس علیہ الصلوۃ والسلام عزیزو ایک صبح سے آپ حضرات مجلس سماعت کر رہے ہیں نوحے سن رہے ہیں ہر آنکھ اشک بار ہے ہر آدمی پر ملال ہے ہر ایک غریب کربلا کو رونے کے لیے آمادہ ہے میں نے اس مختصر سی تقریر کے لیے سرکار رسالت مآب کی حدیث کریمہ کو عنوان سخن قرار دیا کہ جس میں کائنات کا افضل ترین پیغمبر اپنی زبان مبارکہ سے یہ اعلان کر رہے ہیں کہ میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں ساری دنیا جانتی ہے ہر مسلک جانتا ہے ہر فرقہ جانتا ہے کہ دنیا وجود میں آئی ہے تو پیغمبر اسلام کی ذات سے لولا کا لما خلقت الافلاک کا اگر کوئی ضامن ہے تو واقعا محمد مصطفیٰ ہے جن کے صدقے میں کائنات بنی عرش سجا زمین بچھی پہاڑ کی میخیں لگیں وہ ذات محمد مصطفیٰ کی ذات ہے اب اگر آپ قرآن مجید میں اپنے نبی پاک کی عظمت کا احساس کریں تو باقاعدہ اللہ تعالیٰ نے سورہ ابراہیم آیت نمبر 30 میں سورہ ابراہیم آیت نمبر 31 میں مسلسل یہ بات کہی کہ سخر لکم الارض والسماء وما فیہا سخر لکم الشمس والقمر دائبین اے محمد میں نے تیرے اختیار میں سورج دے دیا تمہارے اختیار میں چاند دے دیا تمہارے اختیار میں زمین دے دیا تمہارے اختیار میں آسمان دے دیا زمین کی ساری چیزیں اختیار محمد میں آسمان کی ساری چیزیں اختیار محمد میں پتا چلا مختار عالم ہے کائنات کا پیشوا مختار عالم ہے ہمارا آخری نبی جس کے صدقے میں زمین ہے جس کے صدقے میں آسمان ہے آسمان کی چیزیں محمد سے حور و غلمان محمد سے جنت محمد سے کوثر محمد سے تسلیم محمد سے ساری کائنات محمد سے زمین کا فرش محمد سے ہوائے محمد سے خزائے محمد سے گھٹائے محمد سے ابر کرم محمد سے
موسمیات کا تغیر محمد سے, یہ سردیوں کا آنا محمد سے, یہ گرمیوں کا پڑنا محمد سے, یہ بارش کا نزول محمد سے, یہ ابر کرم محمد سے, یہ پہاڑ محمد سے, یہ سرسبز و شادابی محمد سے, یہ کائنات کی سج دھج محمد سے, یہ پھولوں کی مہک محمد سے, یہ ڈالیوں کی لچک محمد سے, یہ چڑیوں کی چہک محمد سے, تو پوری کائنات کا نظارہ کرنے کے بعد ساری دنیا نے اس بات کا اندازہ لگایا کہ پوری کائنات محمد سے ہے مگر محمد حسین سے ہے. یہ عظمت ہے آقا حسین. سب مل کے لبیک یا حسین. عزیزان گرامی, تو آپ نے محسوس کیا یہ سرکار سید الشہداء کی عظمت ہے کہ جس کے لیے پیغمبر اسلام نے کہا میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. بحمداللہ ہمارے اس پروگرام میں اہل سنت حضرات, اہل شیعہ حضرات, تمام ہندو حضرات شامل حال ہیں اور سب آقا حسین کو پرسہ دینے کے لیے آ رہے ہیں, اس لیے کہ حسین کی دہلیز وہ ہے کہ جہاں کسی قوم و ملت کو بانٹا نہیں جاتا, یہاں اونچ نیچ, امیر غریب, بغیر کسی نسل ذات کے, بغیر کسی بھید بھاؤ کے ہر آدمی شریک غم حسین ہے. عزیزان گرامی, ابھی آپ کے سامنے 18 شبیہ تابوت برآمد ہونے والے ہیں, آپ زیارت فرمائیے گا. اور مستورات سے گزارش ہے کہ یہاں پہ قید خانہ شام کی اس زندان کی ایک تصویر پیش کی گئی ہے جس کا دل چاہے جا کے زیارت کر لے گا, لیکن خدا کی قسم جس احساس کے ساتھ زندان میں جائیے گا تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آخر قید خانہ کیا ہے, زندان کیا ہے. آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ سارے اہل حرم قید خانے میں اسیر کیے گئے مگر حسین کی دکھیا زندان میں مر گئی. اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ عالم کیا علماء نے لکھا کہ قید خانہ اسے کہتے ہیں کہ جہاں پر دن کی دھوپ بھی ہو, رات کی اوز بھی ہو, مگر زندان اسے کہتے ہیں. نہ آجا دن کا اجالا ملے, نہ رات کی اوز ملے, بگو پدھیرا ملے. یہی وجہ ہے کہ زندان کی تنہائیوں میں سکینہ بار بار سجاد سے کہتی بھیا مجھے سجائی نہیں دیتا, مجھے اندھیرے میں ڈر لگ رہا ہے, اے بھیا مجھے اپنے پاس بلا لو. سجاد کہتے دیکھ میں بھی اسیر تو بھی اسیر, میں بھی مقید تو بھی قیدی. اے سکینہ میں اپنے ہاتھوں کی زنجیریں ہلاتا ہوں, زنجیروں کی آواز میں آؤ. سجاد نے زنجیریں ہلائی, اب جو سکینہ دوڑے تو قید خانے میں زندان کی لگی ہوئی سیلیاں سکینہ کے جسم میں سکینہ تڑپ گئی. بھیا اللہ اکبر, بلند ہو گئی آپ کی آوازیں گریا. پورے سال اسی دن کا انتظار کرتے ہیں آپ, پرسہ دینے آئے نا. مولا آپ کی دعاؤں کو قبول کرے, آپ کے آنسوؤں کو رومال زہرا میں جگا دے. او محبان حسین, او میری ماں بہنوں, اللہ تمہارے سروں پہ پردہ سلامت رکھے. سنو گے کیا غربت تھی, سکینہ کا معاملہ یہی تازہ دارو کہ اس زندان کے اندر سکینہ کے لیے کسی روایت میں نہیں لکھا کہ انہیں پیٹ بھر کھانا ملا ہو یا کبھی پورا انہیں پر مسرت آپ ملا ہو, مگر تاریخ نے اتنا لکھا کہ ہمیشہ سجاد سے کہتی تھی بھیا ہمیں وطن کم زیادہ نصیب ہوگا, ہمیں پانی کم میسر ہوگا. عزادارو آپ دیکھیں گے آپ کے سامنے چھوٹے چھوٹے بچے اپنے ہاتھوں میں کوزے لیے ہوئے آلہ تاش ہائے پیاس کہتے ہوئے آپ کی خدمت میں آ رہے ہیں. آپ منظر ملاحظہ کریں اور غریب یہ سکینہ کا اندازہ لگائیے. تاریخ کہتی ہے اسی قید خانے میں ایک دن بھائی بہن کے بیچ مکالمہ ہوا. سکینہ نے ایک دن بڑے نازوں سے پوچھا بھیا آپ امام ہو؟ ہاں میری بہن امام ہو. بھیا صاحب اعجاز ہو؟ ہاں بہن صاحب اعجاز ہو. بھیا عالم الغیب ہو؟ ہاں بہن عالم الغیب ہو. بازاداروں یہ سننا تھا, ایک مرتبہ سکینہ نے سوال کیا بھیا مجھے اتنا بتا دو کہ منازل آتش کیا ہوتے ہیں, پیاس کے درجے کیا ہوتے ہیں, پیاس کی کیفیت کیا ہوتی ہے. سجاد کہتے سکینہ جب پیاس اپنی منزل منتہا پہ پہنچتی ہے تو ہوت خشک ہو جاتا ہے. سکینہ کہتی بھیا اگر کوئی اس سے زیادہ پیاسا ہو
का जुबान में कांटे पड़ जाते हैं। बहन तड़प के कहती, भैया अगर कोई उससे ज्यादा पैसा हो का बदन का पानी खुश्क हो जाता है। ए भैया अगर कोई उससे ज्यादा पैसा हो, सज्जाद तड़प के कहते फिर बदन का खून मुरझा जाता है। सकीना ने हाथ जोड़ा, भैया अगर कोई उससे भी ज्यादा पैसा हो, सज्जाद ने जंजीरों से मातम किया। क्या सकीना फिर वो पछता नहीं है? उसकी हड्डियां चटकने लगती है, जो खुलने लगता है। सकीना ने तड़प के कहा, भैया देखो हड्डियां चटक रही है, जो खुल रहा है। सकीना का खुदा पे अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अजादारो बुलंद हो गई आपकी आवाजें गिरिया। आज करबला के शहीदों का मातम करना है ना, आज गरीबों के ताबूत की ज़ियारत करना है ना। आइए मैं आपके खिदमत में दो ताबूत ऐसे पेश करूं कि ये ताबूत यतीमों के ताबूत है। भाई इस ताबूत की बदकिस्मती के लिए यही क्या कम रोना है कि इनका बाप इनके सर से उड़ गया, साये पदर से बच्चे महरूम हो गए। अजादारो एक अब्दुल्ला इब्ने मुस्लिम, दूसरे मोहम्मद इब्ने मुस्लिम, ये दोनों बच्चे करबला में आका हुसैन पर जान निसार कर गए। बच्चे कहते अम्मू जान मरने की इजाजत, अम्मू जान मरने की इजाजत, अम्मू जान मरने की इजाजत। हुसैन ने इजाजत तो दे दी, बच्चे जानो शहादत नोश करके शहीद हो गए। मगर आजादारो मेरी माँ, अल्लाह तुम्हारी गोदियां आबाद रखे। खुदा की कसम बेवे मुस्लिम का हाल तो तब समझ में आया जब 11 मुहर्रम को ये काफिला असीर होके चला और एक मर्तबा दारुल अमारा पर मुस्लिम का लटका हुआ जनाजा मुस्लिम की अहलिया ने देखा। अरे दुख भरे बेवा ने एक जुमला का, ए मेरे आका, अरे मेरे दो बच्चे तो करबला में मारे गए मगर दो बच्चे आपके साथ आए थे, आए वो बच्चे क्या हो गए? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अजीजा ने गिरामी महसूस किया आपने दो बच्चों का ताबूत देखा आपने। आइए अकेली की औलाद के ताबूत है, मेरे पास वक्त भी नहीं है और मोमिनीन को जाना भी है। हर एक को कोई ना कोई सहूलत मिल जाए, लो कमेटी वालों ने भी कहा ज्यादा मसाइब न पड़िएगा ताकि आने वाले मोमिनीन वक्त रहते अपने घरों तक पहुंच जाए। अजीजा ने गिरामी इसी बात का तो रोना है कि आज कमेटी वालों को आने वाले मोमिनीन का इतना ख्याल कि शाम होने से पहले ये सैदानियां अपने घर चले जाए, नहीं तो हम है क्या करबला का मैदान, करबला से कोफा, कोफे से शाम, रसूल की पैदिया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। लिए आजादारो आपके सामने अब्दुल रहमान बिन अकील, जाफर बिन अकील, मोहम्मद बिन सईद बिन अकील के ताबूत आ रहे हैं। बल्कि पुरसा दे लिएगा इसलिए कि ये हुसैन के भाई हैं। हर एक ने कहा का मरने की इजाजत, हुसैन इजाजत देते थे, लाश उठा के लाते थे। आलम ये था हुसैन का कि एक मैयत हुसैन ला के रखते थे कि दूसरे की आवाज आ जाती, मौला मेरा आखिरी सलाम, अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। कभी लाश रखी कभी रो दिए, कभी लाश रखी कभी रो दिए, इसी शक्ल में शाह दिन भर रहे। अजादारो कयामत टूटी आका हुसैन पर। रवायत कहती अपने इन तीनों भाइयों की भी मैयत हुसैन ने उठाई। अब अजीजाने गिरामी मैं एक जुमला आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। मैं ये जुमला सुन ले, हिंदू भी अजादार आए हैं, उलमा हमारे सुन्नी भाई भी आए हैं, हर कोई आज हुसैन पर अपनी आंखों से नमस्कों का नजराना पेश कर रहा है। अजादारो सुने, एक मौजजा सुना दो, मेरे हिंदू भाई भी सुने। देखे मैं हर साल पटना में शाम गरीबा पढ़ रहा हूं, लेकिन आपकी खिदमत में अर्ज करूं, पटना के नशेब में एक महल्ला है जमल दुरिया, वहां पे आपके छोटे हजरत का एक मजार बना हुआ है। मैंने पूछा लोगों से ये मजार क्यों बना है, यहां तो शियों का महल्ला भी नहीं है। तो सबने कहा कि महल्ला नहीं है तो क्या हुआ, मगर यहां पे एक हिंदू आजादार थी कि जब मुहर्रम की 8वीं तारीख आती तो गाजी अब्बास की हाजिरी का एहतमाम करती थी। बस सुनिए जुमला,
का एहतमाम करती थी। मगर अजीजाने गिरामी एक बार बहुत तेज की बाढ़ आ गई। तारीख कहती है इस औरत का घर खाकिस्तर हो गया, इसका छप्पर बाढ़ में बह गया। बस मुहर्रम का चांद आया, इसने हाथ जोड़ के हिंदू औरत ने कहा, मौला क्या इस साल आपकी हाजिरी की न्याज ना होगी। भैया सुनना था कि धीरे धीरे पानी नशेब की तरफ कम होता रहा, पानी कम होता रहा। अजीजाने गिरामी वक्त वो भी आया कि आठ मुहर्रम आ गई। मोमिना ने देखा कि हर तरफ कीचड़ है, इसने अपने घर की जगह को पाक किया, लीपना शुरू किया, साफ किया, एक सैलसीनी ने अशिया नजर आमादा की और उसके बाद इंतजार करने लगी, शायद कोई सैयद आ जाए, शायद कोई सैदानियों में से, शायद कोई आलम दीन आ जाए, शायद कोई शियों के महल्ले से आ जाए, आके नजर दे दे। मगर रात आ गई, आठ मुहर्रम को कोई ना आया। भाई इसने गंगा की तराई की तरफ देखा, हाथ जोड़ के कहा, अब्बास गाजी, अरे अपनी नजर का एहतमाम कर दो। अल्लाहु अकबर, मौला इंतजाम नजर कर दो, क्या गरीब के घर नजर ना होगी। अजीजाने गिरामी निसफ शब आ गई मगर कोई ना आया। यह हिंदू औरत तड़पती रही कि मेरे घर हाजिरी है, मगर इतना ज्यादा बाढ़ का पानी था, इसी वजह से शायद कोई शिया नहीं आया, कोई सैयद नहीं आया, कोई आलिम नहीं आया। पर यह सुनना था कि जब निसफ शब आई तो एक नूरानी शख्सियत आए। अब जो नूरानी शख्सियत को देखा, हाथ जोड़ के कहती, हजरत बहुत देर से इंतजार था, आइए आलिम दीन नजर हाजिर है, नजर कर दिए। तारीख कहती वो आलिम दीन थे, वो आए सैनी के पास खड़े हो गए, थोड़ी देर खड़े रहे, पीछे हट गए। हिंदू औरत पूछती, हजरत क्या नजर हो गई। उन्होंने कहा हाँ नजर हो गई। हाथ जोड़ के कहती, एक बार और नजर दे दिए। बाजीजाने गिरामी वो नूरानी शख्सियत फिर आगे बढ़े, सीने के पास खड़े रहे, थोड़ी देर खड़े रहे, पीछे हट गए। हिंदू औरत कहती, क्या नजर हो गई। उन्होंने कहा हाँ नजर हो गई, पर उसने कहा एक दफा और नजर दे दीजिए। हिंदू औरत ने जैसे ही कहा, फिर वो हजरत सीनी के पास आए, थोड़ी देर खड़े रहे, फिर पीछे हट गए। हिंदू औरत कहती, सरकार क्या नजर हो गई। कहते हाँ नजर हो गई। तड़प गई हिंदू औरत, कहती देखिए मैं हिंदू, मुझे नहीं पता कि आप लोग नजर में क्या पढ़ते हैं, हाजिरी में क्या पढ़ते हैं। मेरे आप तक बहुत से सैयदों ने नजर की, बहुत से आलिमों ने नजर की, मुझे ये नहीं पता कि आप लोग क्या पढ़ते हैं। मगर इतना देखा है कि जब भी कोई सैयद नजर देने को आता था, अपने दोनों हाथ उठा के नजर करता था। गाजी ने बताता है कारण नजर वो करे जिसके हाथ सलामत। अल्लाहु अकबर। तड़प के मातम करिएगा आजादारो, तड़प के मातम। किसी की जिंदगी मौत का भरोसा नहीं है, नहीं पता इंदा बरा समय 18 बनी हाशिम मुयसर होना हो। लिहाजा जब भी मजलिस हुसैन में जाया करो, जिंदगी की आखिरी मजलिस समझ कर रोया करो। अल्लाह अकबर, यही तो खबर है कि एक हिंदू औरत ने बुलाया, अब्बास हाजरे में आ गए। मैं कहूंगा मौला बाबे करबला, सकीना फरियाद कुना, ए चचा तमाचे लग रहे, बंदे चीने जा रहे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। कर लिया आपने ज़ियारत, औलादे अकील की हो गई ज़ियारत, आइए औलादे अली की बारी है। मौला अली के चार बेटे, उस्मान बिन अली, मोहम्मद बिन अली, जाफर बिन अली, अब्दुल्ला बिन अली, ये भी हुसैन के भाई थे। बार बार हुसैन की खिदमत में कोई ना कोई भाई आता, आका मरने की इजाजत, फरजंदे रसूल मरने की इजाजत, अरे हुसैन हर एक को मरने की इजाजत देते थे। मगर आलम यह था कि जैसे ही कोई जनाजा मख्तल में हुसैन उठाने के लिए पहुंचते, इधर दूसरा भाई आका मरने की इजाजत, अभी एक जनाजा लेके नहीं आ पाते कि दूसरे की आवाज, मौला मेरा सलाम। अजरुकुम अल्लाह, लिए आजादारो आपकी नजरों के सामने, अरे हुसैन के भाइयों का ताबूत आ रहा है। बढ़ के पुरसा दे लिएगा, एक उस्मान बिन अली का ताबूत, एक मोहम्मद बिन अली का ताबूत, एक जाफर बिन अली का ताबूत, एक अब्दुल्ला बिन अली का ताबूत।
अजादारो ये हुसैन के गरीब भाई है कि जिनका रो रो के जनाजा हुसैन ने उठाया। अरे कभी अब्दुल्ला के जनाजे पे हुसैन ने मातम किया, कभी जाफर को हुसैन रोते रहे, कभी उस्मान की मैयत उठाई, कभी मोहम्मद की मैयत उठा के हुसैन ने गिरिया किया। अल्लाह अकबर, खुदा आपको कोई गम न दे सवाए सैयद शुहदा के। अजीजो बहुत जल्दी जल्दी आप ताबूत की ज़ियारत कर रहे हैं, मगर वो अज़ादारों मौला आपको सलामत रखे, आपकी गोदियां आबाद रखे, आपके घरों में पर्दे का तहफ्फुज़ फरमाए। आप जो दुआएं लेके आए मौला, इन ताबूत के सदके में आपकी दुआएं कबूल फरमाए। अज़ादारों मैं इसलिए भी कह रहा हूं कि जब भी मजलिसों में आया करिए, दिल खोल के पुरसा दिया करिए, इसलिए कि रवायत कहती है, अल्लामा दरबंदी असरार शहादत में लिखते हैं कि जब भी जहां कहीं भी मजलिस होती है, उस मजलिस में कोई आए या ना आए, मगर शाम से उठ के एक बीवी जिंदा में शाम में आके एक यतीमा को लिए हुए जन्नतुल बकिया के कहती, अम्मा भैया के आजादार आ गए। ए अम्मा, भैया की मजलिस हो रही है। और आजादारों जब इस मौके पे आप कलेजे पे हाथ मार के या हुसैन कहते हैं ना, उस वक्त मन्ने से सीने में एक हूक सूटती है, तो भी अम्मा ये कौन है जो मेरे पापा का नाम ले रहे हैं। सकीना तड़प के कहती, अरे सज़ैनब तड़प के कहती, नहीं पहचाना, ये तेरे पापा के आजादार, तेरे पापा के मातमे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आजादारो दिएगा पुरसा, मगर बड़े इत्मीनान से पुरसा दिएगा। किसी को नहीं खबर कि किसके पहलू में कौन सी शख्सियत रो रही होगी, किसी को नहीं पता कि इस मजलिस में कौन पुरसा लेने आया है, कौन पुरसा लेने आया है। अज़ादारों का जुमला सुनो, अब सिर्फ और सिर्फ दो ताबूत आपकी खिदमत में पेश होने हैं, मगर मैं आपसे कहता हूं कि ये उन बच्चों के ताबूत है कि जिनकी किस्मत की दलील ये है कि ना इनका मातम करने के लिए बाप मौजूद है, माँ है तो माँ ने मातम न किया, न करबला में रोई, न राहे शामो कूफा में रोई। अज़ादारों ये कौन से गरीब का ताबूत, ये आनो मोहम्मद के ताबूत। अल्लाहु अकबर। अरे पढ़ के पुरसा दिएगा। रवायत कहती है ये हुसैन के वो बच्चे हैं तो जो सुबह से बार बार कहते, मामू मरने की इजाजत दे दिए, मामू मरने की इजाजत दे दिए। हुसैन ने इजाजत ना दी, तो दोनों बच्चे मायूस खैमे में बैठे थे। एक मरतबा शहजादी ज़ैनब खैमे में आई, बच्चों को जिंदा देखा, अजब तेवर में कहती, देख अभी तुम तक तुम जामे शहादत पेश न किए हो, तो सुन लो, अगर कासिम से पहले न मरे, अकबर से पहले न मरे, तो मां दूध न बख्शेगी। अल्लाहु अकबर। बच्चे रो के कहते, अम्मा बार बार मामू जान से इजाजत लेते हैं, इजाजत नहीं देते, अम्मा इजाजत दिलवा दो। अरे अली की शेर दिल बेटी ने चेहरे पर नकाब डाली, दोष पर रदा डाली, हुसैन के पास आई, आके कहती, मेरे भाई क्या बहन का भी भाई पे कुछ हक होता है? ओ मेरे नौजवानों, अल्लाह तुम्हारी बहनों का पर्दा सलामत रखे, ज़ैनब का भी क्या बहन का भी भाई पे हक होता है? रो के हुसैन ने कहा, ज़ैनब तेरे ही तो हक हुसैन पे है। ज़ैनब कहती, उसी हक का वास्ता, मेरे दोनों बच्चों को मरने की इजाजत दे दो। अज़ादारों हुसैन ने इजाजत दे दी। रवायत कहती, अब्दुल्ला के शेर जुल्म की बदली में खो गए, अब जैसे ही जमीन पे आए, आवाज दी, मामो मेरा सलाम। इधर से हुसैन दौड़े, उधर से अब्बास दौड़े, हाशमी शेरों को आता देखा, इधर के घोड़े उधर, उधर के घोड़े इधर, बच्चे चीखते, मामो जल्दी आइए, मामो जल्दी आइए। अज़ादारों अब जो पहुंचे हैं हुसैन, तो अब्बास ने एक बच्चे का जनाजा उठाया, हुसैन ने दूसरे का जनाजा उठाया, खैमे में मैयत आई, बीवियों ने मातम कर लिया, किसी ने कहा कोई इन बच्चों की माँ को बुला दो। अज़ादारो ज़ैनब आई तो बीवियां समझ गई कि माँ ये कयामत हो जाएगी, माँ ये लाशे पे गिर जाएगी, मगर ऐसा ना हुआ। ज़ैनब ने आन के जनाजे को एक तरफ किया, मोहम्मद के जनाजे को एक तरफ किया, सजदे में सर रखा, अल्लाह तेरा शुक्र है। अल्लाहु अकबर। रो रहे ना आप मोहम्मद को, रो,
इसलिए रो के इनकी माँ ने इनका मातम नहीं किया। हमेशा अपने भैया को रोती रही, न करबला में ज़ैनब रोई, न रायशा में कूफा में रोई, न कैदोपन के आलाम में रोई। अरे एक साल बाद जब असीरी से रिहाई मिली, तारीख कहती अब्दुल्ला ने एक दिन सैयद सज्जाद से कहा, बेटा सज्जाद अपनी फूफी से एक पैगाम कह दो। हाथ जोड़ के कहा, क्या है फूफा जान? का पैगाम ये है कि अपनी फूफी से जाके कह दो कि उनका अपना घर है, अगर मुनासिब समझे तो अपने घर तशरीफ ले आए। सज्जाद ने आके फूफी को पैगाम दिया, शाम की कैदान उजड़ी हुई गोद वाली बीबी हुसैन की बहन ज़ैनब, कमर खमीदा बाल सफेद जिस पे चुरिया निशान रसान, ज़ैनब उठी लम्हा बलम्हा लम्हा बलम्हा आहिस्ता आहिस्ता अब्दुल्ला के मकान की तरफ पड़ी। बैग पर तो ज़ैनब ने हुजरे का कमरा को हुजरा खोला, जैसे ही दरवाजा खोला क्या देखा, दो नन्हे नन्हे बिस्तर, दो नन्हे नन्हे तकिए। अरे माँ बिस्तरों के दरमियान बैठ गई, कभी ऑल का तकिया खाले जैसे लगाया, कभी मोहब्बत का तकिया। ए मेरे लाल अम्मा को माफ कर दा। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। खूब रो रहे हैं आप, मौला इन आंसुओं को रोमाल जहरा में जगा दे, मौला आपकी दुआओं को कबूल करे। अजादारो अभी तो हुसैन के भांजे मारे गए हैं। रवायत कहती है कि एक मर्तबा हुसैन का एक भतीजा आया, तारीख ने नाम दिया है अबू बकर बिन हसन का। ये आया कौन? यतीम हसन आया। चचा जान मरने की इजाजत दिए, हुसैन ने दिल पे पत्थर रखा, अपने भतीजे को मरने की इजाजत दे दी। दिए आप तो अबू बकर बिन हसन का जनाजा, वो शबीए ताबूत आपकी नजरों के सामने आ रही है। अलीजान ग्रामे पढ़ के ताबूत को बोसे दिएगा, इसलिए के लिए भी किसी यतीम की शबीए ताबूत है, हसन के निशाने की शबीए ताबूत। अल्लाह अकबर। रवायत कहती भतीजा मैदान जंग में आया, देर तक लड़ते रहे, लड़ते लड़ते एक वक्त आया कि घोड़े से जमीन पे गिरे, आवाज दी चचा मेरी मदद कीजिए। हुसैन लाशे पे पहुंचे, लाश खैमे में लेके आ गए। अजादारो आपने मातम किया, मगर अभी हसन की एक निशानी को आप रोए हैं। आइए मैं हसन का चेहरा आपको दिखाऊं, ऐसा चेहरा कि जिसे जब भी हुसैन को हसन की याद आए कहते थे कासिम तुझे देखता हूं तो भाई याद आता। अल्लाह अकबर। लिए वो मंजिल भी आ गई कि आप ताबूत की ज़ियारत करेंगे, मगर एक जुमला सुन ले, बार बार बस सुनो से इजाजत, मौला आका अम्मू जान चचा जान मरने की इजाजत दिए। हुसैन कहते थे कासिम तुम मेरे भैया की निशानी हो, ए मेरे लाल मैं तुम्हें मरने की इजाजत नहीं दे सकता। हाथ जोड़ के कहते अम्मू जान मुझे जाना है, अम्मू जान मुझे मरना है, मुझे इज़्ज़त भगा दिए। हुसैन इजाजत न देते, मगर रवायत कहती है कि जब हाशमी घराने की बहू ने दोष पर अदा डाली, हुसैन के पास आई तो हुसैन कुर्सी से खड़े हो गए। भाभी क्यों सहमत की? मैं एक जुमला का मेरे कासिम को इज़्ज़त भगा। अजादारो हुसैन मजबूर हो गए, तावीज भी मिला, कासिम को इजाजत दे दी। अब रवायत के फिक्रे है कि जनाबे कासिम जब मैदान में चले हैं तो हुसैन कासिम को देखते जाते थे, मगर रवायत ने जुमला लिखा कि मैदान में किसी को भेजने के बाद हुसैन बेहोश ना हुए, मगर जैसे ही कासिम चले हुसैन गिर के बेहोश। अल्लाह अल्लाह अकबर। क्या गुर्बत है खुदा की कसम कासिम इब्ने हसन की। रवायत कहती हुसैन बेहोश हो गए, अभी गश्शे फाका हुआ तो कासिम फनून जंग दिखा रहे थे, मगर खुदा लानत करे उन मलूनों पर कि जो शाम के बदली में हसन के यतीम को घेर लाए। रवायत कहती वो वक्त भी आया, अल्लामा आज़ार हसन ज़ैदी कहते हैं कि कासिम मैदान में कासिम बन के गए थे, मगर जब हुसैन लेने पहुंचे तो कासिम कासिम न थे, तकसीम हो चुके थे। अजीजाने गिरामी लड़ते हुए कासिम घोड़े से गिरे, आवाज दी चचा मेरा सलाम,
चाचा मेरी मदद को आओ। अजादारो लिए आपकी नजरों के सामने हरे हसन के यतीम की शफीए ताबूत आ रही है। मगर ये अजादारो रवायत कहती है, यहाँ तक तो रवायतों में है कि जैसे ही हजरत कासिम मैदान में गए थे तो माँ ने कासिम के ऊपर सेहरा बांधा था, माँ ने कासिम को बाप का कपड़ा पिलाया था। अरब का दस्तूर था कि अगर कोई माँ अपने बच्चे को दूल्हे की शक्ल में देखना चाहती थी तो बाप का लिबास पहनाती थी। माँ ने लिबास पहनाया, हुसैन ने गिरेबान चाक कर दिया ताकि यतीम समझ के कोई कासिम को ना मारे। मगर आजादारो जब कासिम घोड़े से गिरे, इधर से अब्बास चले, उधर से हुसैन चले, रवायत के फिक्रे है कि हजरत कासिम का जनाजा जमीन करबला पर मुंतशिर हो गया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। बजुमले सुन लिए, आपकी नजरों के सामने शहजादे कासिम का ताबूत। रवायत कहती है इधर से अब्बास, उधर से हुसैन। हाशमी शेरों को आते देखा, फौज में भगदड़ मच गई। अब जो सहरा में भगदड़ मची तो रेत इतनी ज्यादा बरन थी कि किसी को कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। तो हुसैन ने एक मकाम पे घोड़ा रोका, आवाज दी, मेरे लाल कासिम तुम्हारा चचा आ गया। कोई आवाज नहीं आई। अजादारो हुसैन एक और मंजिल पे आगे बढ़े, घोड़ा दौड़ा के आगे आए, आवाज देते कासिम तुम्हें हुसैन बुला रहा है। कोई आवाज नहीं आई। रवायत कहती जब कासिम की आवाज न मिली, हुसैन खून के आंसू रो रहे हैं, घोड़ा दौड़ा के कहते कासिम इमाम तख्त बुला रहा है। ये सुनना था लाश के टुकड़े लबैक लबैक आ रहा है आपके सामने शहजादे कासिम के शबे। अरे हुसैन पहुंचे मैयत पर, मगर मैयत हो तो पहुंचे कभी इस टुकड़े का मातम कभी उस टुकड़े का मातम। आए कासिम, आए कासिम। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हाय कासिम भैया की निशानी यतीम हसन, हाय मेरे लाल कासिम गुरबत हुसैन। तो देखो अजादारो मैयत आपने भी उठाई होगी, मगर खुदा किसी पे वो दिन न लाए कि जो दिन हुसैन पे आया। अब अपने भतीजे की लाश उठाए तो कैसे। उलमा ने पढ़ा है कि हुसैन ने अपना दामन एबा बिछाया, अब उसके बाद कासिम का सर उठाया, एबा में रखा, सीधा उठाया, एबा में रखा, हाथ उठाए, एबा में रखा। अब जो कासिम का जनाजा उठा तो जनाजा लटा गटरे के शक्ल में कासिम के मैयत। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। कासिम का जनाजा गटरे की शक्ल में गया। अजीजो मर गया यतीम हसन, 13 बरस का नौनिहाल शहीद हो गया। हुसैन का गुलबदन मार डाला गया। कासिम जिसका बदन इतना नाजुक था कि हुसैन उसके बदन का भी ख्याल करते थे, करबला में उसकी लाश को घोड़ों की टापों से पामाल कर दिया गया। अजादारो हुसैन इतना गरीब हो गए। रवायत कहती हम जो कासिम का जनाजा लेके आए सर झुकाए हुए, तुम्हारा मौला रो रहा है कि इतने में शेर दिल भाई आया सर झुका के कहता मौला मुझे मरने की इजाजत। अल्लाहु अकबर। मौला मरने की इजाजत। हुसैन ने सर उठाया, क्या देखा बराबर का भाई 34 बरस का कड़िया जवान। अब्बास कह रहे मौला मुझे मरने की इजाजत। कहते अब्बास लश्कर के अलमदार हो, लोग कहते लश्कर ही का रहा जो अलमदारी हो, मौला बस मरने की इजाजत दे दिए। हुसैन ने अब्बास के दोष पे हाथ रखा, बाजू पकड़ा, चंद कदम लेके चले। अब जो लेके चले तो एक मंजिल आई और हुसैन रुक गए। पूछते अब्बास, ए अब्बास, अब्बास तुम्हारे कानों में कोई सदा आई? अब्बास कोई सदा आई तुम्हारे कानों में? कोई आवाज सुने? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
आजादारो, अब जो अब्बास ने समातों की दहलीज पर कान रखा, अब जो अब्बास ने सुना तो छोटे छोटे बच्चों की प्यास, अलताश अलताश अलताश, अब्बास का कलेजा फट गया। अल्लाह का कयामत का फिक्रा है। हुसैन ने खाली अब्बास को सुनाया नहीं बल्कि अब्बास का बाजू पकड़ा, कुछ दूर लेके आए। रवायत कहती सारे खैमे थे मगर एक खैमा ऐसा था कि जिसमें मशकें लगी है। आजादारो, मैं आपसे कहता हूं, याद है कि सबीन लगी है पाने की, जहां पे ये अंजुमन के लोग शरबत पिला रहे हैं वहां टैंकर रखा है। कल आके आप देखिएगा टैंकर नहीं होगा मगर जहां पानी गिरा है वहां जमीन में नमी मिलेगी। रवायत कहती अब्बास को लेके आए, एक खैमे का पर्दा हटाया, जहां मशके रहती थी वहां पानी न था, जमीन नम थी। अब्बास के मंजर देखा, हुसैन के घर के बच्चे सीने के बाहर, करबला पर आए प्यास। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आजादारो रो रहे हैं अब्बास। हुसैन कहते अब क्या, इसने बेगा चाहिए ये बच्चों की प्यास की सबील। अब्बास से कह रहे बच्चों की प्यास की सबील करो। आजादारो मशको अलम लेकर सकाए सकीना फरात में दाखिल हुए। एक हमले में 120 दुश्मनों को तहतेह किया। सूखी हुई मश्क में पानी भरा, पानी भर के गाजी अब्बास चले। रवायत कहती अब जो अब्बास चले हैं तो जालिमों का हुक्म हुआ कि देखो चारों तरफ से तीर बारानी करो। इतने तीर चलाए गए कि दिन का सूरज ओझल होने लगा। आजादारो इसी अस्ना में दाएं हाथ पे तलवार, फिर बाएं हाथ पे तलवार, अब्बास के पास मुनकता और बोला का तीर चला। मश्के सकीना छिदी, अब्बास का कलेजा फट गया। कयामत आ गई। आजादारो रोया तुम्हारा मौला, रो के अब्बास ने कास पे वफादार, अब मैं खैमे में न ले जाओ, मैं मुझे खैमे में न ले जाओ। अरे सकीना से वादा किया था, पानी न पहुंचा सका, रुख फेर लो। अब जैसे ही सुलझा, जैसे ही अपने घोड़े से ये जुमला कहा, रवायत का जुमला है कि घोड़े ने रुख फेरा। मोमिनो इंसाफ से बताओ, जिसकी पुश्त हजारों तीर चल रहे हो, अगर अचानक से वो घोड़े का रुख बदल दे तो वो सारे तीर कहां लगेंगे? रवायत कहती जैसे घोड़ा मोड़ा, अब सारे तीर कोई पेशानी पार, कोई आंखों में, कोई मुंह पार, कोई सीने पार। आंखों में तीर लगा, गाजी ने सर झुकाया, एक आदमी को सर पे पड़ा, अब पास संभल न सके, मुंह के बल जमीन पर मेरा सलाम। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। कयामत की मंजिल है आजादारो, कयामत है। रवायत कहती तुम्हारा गाजी तेरा के जमीने करबला पे आया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। कयामत की मंजिल है आजादारो, गाजी नू के बल जमीन पे आए। हाँ हाँ, इस मंजिल पे मुझे एक मौजज़ा याद आ रहा है। मौला आपकी दुआएं कबूल करे, नौजवानों तुम्हारे बाजू सलामत रहे, अल्लाह तुम्हारे भाइयों को सलामत रखे। रवायत कहती है मैं वो मौजज़ा पढ़ दूँ, मैं मजलिस तमाम करता हूँ, मैं गुफ्तगू तमाम करता हूँ। अज़ीज़ाने गिरामी सुन लो रवायत, ये दुआ के साथ ये रवायत सुनो, ये मौजज़ा सुनो। मौला वो दिन लाए कि आप सीरिया में शहजादी ज़ैनब के रोज़े की ज़ियारत करें, आप शहजादी ज़ैनब के रोजे पे जाए। अजीजो शाम में शहजादी ज़ैनब के रोजे पे रोज मजलिसें होती थी। तारीख कहती है एक दिन एक आलिम दीन ने शहजादी ज़ैनब के रोजे पे गाजी अब्बास का मसाइब पढ़ दिया। अब आप अंदाजा लगाइए कि बहन के मरकत पा भाई की शहादत पा दे। ओ मेरे माँ बहनों, अल्लाह तुम्हारे भाइयों को सलामत रखे। ज़ैनब के रोजे पर अब्बास का मसायब, मोमिन बेहोश हो गए, लोग मुंह पे तमाचे मारते थे, दीवारों में सर ठकराते थे। कयामत आ गई, कयामत आ गई। आलिमे दीन ने गाजी का मसायब तो पढ़ लिया मगर जब बिस्तरे ख्वाब पाए तो आलम ख्वाब में एक मंजर देखा कि टूटे पहलुओं वाली शहजादी आई है। आके कहती है मेरे लाल के जाके मैं तुझसे नाराज हूं।
जाकिर की आंख खुल गई। अगले दिन फिर मजलिस हुई, फिर गाजी का मसाइब पढ़ा, फिर ख्वाब में देखा वही बीबी आई है तो मैं तुझसे खुश नहीं हुई। हाथ जोड़ के उस आलिम दीन ने शहजादी से पूछा, शहजादी मेरी खता क्या है, आप मुझसे खुश क्यों करना हुई? कहा तूने मेरे अब्बास का मसाइब पढ़ने में बुखल किया है, तूने मेरे अब्बास का मसाइब मुकम्मल नहीं पढ़ा। हाथ जोड़ के आलिम दीन कहते शहजादी मैंने सब पढ़ा, इजाजत जंग चाही मगर न मिली, तलवार उठाई मगर न मिली, टूटा नेजा लेके गाजी फरात पे आए, सूखी मश्क में पानी भरा, दाया शाना कलम हुआ, बाया शाना कलम हुआ, मश्क में तीर लगा, आंखों पे तीर आया, आने गुर्ज पड़ा, मौके पर सफेद पे आए, मैंने सब मसाइब पढ़ा, सब मसाइब पढ़ा, आका हुसैन आ गए, शहजादी मैंने सब मसाइब पढ़ा। एक जुमला शहजादी ने कहा, जो मसाइब मुझे बहुत अजीज है वो तुमने नहीं पढ़ा। हाथ जोड़ा आलिम दीन ने, शहजादी कौन सा मसाइब? ओ आजादारो अब ये सहरा का मसाइब है, आप जानो शहजादी जाने। शहजादी ने एक जुमला कहा, ओ मेरे लाल के जाकिर, करबला में जितने भी सवार घोड़े से गिरते थे अपने हाथों से सहारा लेते थे, मगर जब अब्बास गिरे हाथ लाते मौके पर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। मौके पर गाजी जमीन पे आए, हुसैन को आवाज दी, हुसैन अब्बास की मैयत पे आए, भाई ने भाई की मैयत उठाई, मैयत उठाई मगर अब्बास की मैयत हुसैन ने शब्ते फरात पे छोड़ा। अकबर ने आलम ले लिया, लेके खेमे में आए, बीवियों में कोराम बरपा हो गया, कोई कहता हाय मेरा पर्दा, कोई कहता हाय मेरा आसरा, कोई कहता हाय मेरी आबरू, कोई कहता हाय मेरे इज्जत। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आजादारो कर लिया आपने मातम, रो चुके गाजी अब्बास को, अब आप महसूस करें जिस हुसैन के सामने भतीजे मारे गए, भांजे मारे गए, जिस हुसैन के सामने बराबर का भाई शहीद हो गया, जिसके बाजुओं को हुसैन ने मातम किया। आजादारो आप अंदाजा लगाए कि उस हुसैन पर क्या गुजरी होगी कि जब हुसैन के सामने 18 बरस का हमशबीए पैगंबर हजरत अली अकबर हाथ जोड़ के कह रहे हैं, बाबा मरने की इजाजत। सुना आपने क्या टूटी है हुसैन पर मुसीबत? अरे करबला में जितनी मुसीबतें थी हुसैन पे पहाड़ बन के टूटी है। अकबर ने कहा, बाबा मरने की इजाजत दे दो। हुसैन कहते, मेरे लाल तुम्हें फूफी ने पाला है, जाके फूफी से इजाजत ले लो। अकबर खेमे में आए, फूफी अम्मा मरने की इजाजत? कहती, मेरे लाल तेरी शादी रचाने का अरमान, तुझे दूल्हा बनाने का अरमान मेरे लाल सब खून हो जाएगा। अकबर, अरे मैं इजाजत नहीं दे सकती। कब भी अम्मा आप अफजल है अम्मा जहरा? कैसी बात कर रहे हो अम्मा जहरा, भले सुनना था। अकबर कहते, अगर अम्मा जहरा का लाल नरगे आदा में घिर जाए तो क्या आप अपने लाल को कुर्बान न करोगी? ज़ैनब ने मजबूर होके इजाजत दे दी मगर इशारा किया अम्मा से मिलते जाओ। अकबर ने मां के खेमे का पर्दा हटाया, हाथ जोड़ के कहा, अम्मा इजाजत दे दे। मां ने आवाज दी, अरे जब सैदानिया इजाजत दे चुके तो कनीज रोक वाले कौन? अल्लाहु अकबर, मिल गई अकबर को इजाजत। आजादारो दो तीन ताबूत है, जैसे चाहे आप रो ले, जैसे चाहे आप पुरसा दे ले, जो दुआएं आपके दिल में है मांग ले। किसी की जिंदगी मौत का भरोसा नहीं कि हमें आइंदा बरस मुहर्रम नसीब होगा या नहीं। अजीजाने गिरामी, अकबर आए, हुसैन ने अकबर को गौर से देखा, अकबर तुझे ज़ैनब ने इजाजत दे दी? हाँ बाबा, फूफी अम्मा ने इजाजत दे दी। हुसैन रोने लगे, अपने हाथ से अकबर के सर पे अमामा लगाया, कमर में पटका बांधा, अकबर को घोड़े पर सवार किया, कहा मेरे लाल जाओ खुदा हाफिज, मगर अकबर जब तक सामने रहे मुड़ मुड़ के देखते जाना। आजादारो अकबर को रुख्सत किया मगर हुसैन पीछे पीछे कमर थामे थामे, वाह अली अकबरा, वाह अली अकबरा, वाह अली अकबरा। अकबर ने महसूस किया कि कोई गिरता पड़ता आ रहा है, घोड़े से उतर के कहा, बाबा जब इजाजत दे चुके तो पीछे क्यों आ रहे हो? हुसैन ने कहा, काश के तुम साहिब औलाद होते,
तो तुम्हें अंदाजा होता कि इस वक्त ज़ईफ बाप के दिल पे क्या गुजर रही है। अज़ादारो क़यामत आ गई, क़यामत। हुसैन ने अकबर से कहा, जा अकबर, खुदा हाफिज, अब बाबा पीछे पीछे ना आएगा। तफसील नहीं पढ़ रहा हूं, रवायत सुनो। जैसे ही अकबर मैदान में आए, खुदा लानत करे सनान इब्ने अनस पर कि उसने छिपकर एक नेजा अकबर के सीने पे ऐसे मारा कि नेजा सीने को तोड़ता हुआ कलेजे में पैबंद। अकबर की आवाज, बाबा मेरा सलाम। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, बाबा, बाबा मेरा सलाम। अजादारो, अकबर की आवाज आई। रवायत कहते तुम्हारा मौला जमीने करबला पे गिर गया। हुसैन फिर उठे। रवायत कहती फिर गिरे। रवायत कहती बेटे की मोहब्बत ने फिर मजबूर किया। हुसैन उठ के खड़े हो गए। फिर एक मरतबा ज़ईफ़ी में दामन छोड़ दिया, हुसैन गिर पड़े। फिर बेटे की मोहब्बत ने दम मारा, हुसैन उठ के खड़े हो गए। ज़ईफ़ी ने साथ छोड़ा, हुसैन गिर गए। रवायत कहती 12 मरतबा लाशे अकबर पर जाने वक्त जाते वक्त हुसैन गिरे हैं, 12 मरतबा उठे हैं, मगर जब 13वीं मरतबा गिरे तो हुसैन से उल्टा न गया। रवायत का जुमला है, पैदार बर लाशे पे साथ हुसैन अकबर की मंजर पर गुदगुदियों के बाद अकबर बाबा आ गया। अल्लाह ओ मेरी माओ, अल्लाह तुम्हारे जवानों को सलामत रखे। तुम्हारे जवानों पर अकबर का साया हो। मेरी बहनों, तुम्हारे कलियल जवान भाई सलामत रहे। मगर आजादारो, सुने मेरी मां बहने, परवरदिगार ने माओ की फितरत में एक शय रखी है। वो शय ये है कि अगर बाहर 10-12 बच्चे आवाज कर रहे हो तो मां को अपने बेटे की आवाज का पता चल जाता है। बहुत ज्यादा लोग यही मंजिल करबला में टूट पड़ी है। रवायत कहती खैमे पा अकबर की दुखिया मां खड़ी थी, आवाज अकबर आई, बाबा मेरा सलाम। रवायत कहती अकबर की आवाज आई, बाबा मेरा सलाम। दुखिया मां खैमे के दर पे आई, मेरे वाली, मेरे बेटे की आवाज ना, मेरे बच्चे की आवाज ना, मेरे अकबर की आवाज ना। हुसैन कहते अकबर नहीं है, अकबर की आवाज नहीं है, अकबर की आवाज नहीं है। हुसैन माँ को समझाते हैं, माँ तड़पती जाती है। मेरे देश का शेर सुनो, एक शेर में बात आवाजें हो जाएगी। एक मरतबा माँ की ममता तड़पी, माँ ने तड़प के कहा, पर्दा ना मुझसे कीजिए, सब जानती हूं मैं, आवाज ये उसे की है, पहचानती हूं मैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। पर्दा ना मुझसे कीजिए, सब जानती हूं मैं, आवाज ये उसे की है, पहचानती हूं मैं। अल्लाह अकबर। माँ तड़पी, बाप रोता हुआ मक्तल पहुंचा। गिरते पड़ते हुसैन पहुंचे, अकबर के जनाजे दिख नहीं रहा है, बिनाई तब तोड़ चुकी। अकबर आवाज दे दे मेरे लाल, अकबर आवाज दे दे मेरे लाल, बेटा आवाज दे दे, बुला ले अपने बाप को। आवाज आई, एलैया एलैया, या अभी बाबा करीब आइए। हुसैन पहुंचे, शेर गजबनाक की तरह से लाश है अकबर पे पहुंचे। अब जब पहुंचे तो अजब अंदाज में कहा, मेरे लाल मैं तुम्हें मरने नहीं दूंगा, अकबर मुझे छोड़ न जाना, अकबर जालिम ताने देंगे, अकबर तेरा बाबा गरीब हो गया है, अकबर हुसैन तना रह जाएगा, अकबर तेरे बाप दुनिया खाक है। हुसैन कहते बाबा, हुसैन से अकबर ने कहा, बाबा बाबा मुंह फेर लो, जवान का दम मुश्किल से निकलता है। अकबर हुआ क्या है बाबा, सीने में नेजा। हुसैन ने आस्तीन समेटी, जख्म अकबर में हाथ डाला, टूटी हुई अनी पकड़ी, झटके दिए, नेजा ना निकला। पैक मर्तवा या अली कह के नेजा निकाला, साथ में कलेजा जमीने करबला। अकबर की आवाज, मुंह फेर लो बाबा, मुंह फेर लो। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हुसैन तड़पते हैं, नहीं अकबर, अकबर तुम मुझे छोड़ न जाओगे, अकबर हुसैन मर जाएगा लाल।
हुसैन गरीब हो जाएगा बेटा, अकबर छोड़ ना जाता, जालिम ताने देंगे। अकबर जिंदगी भर तेरी ख्वाहिशें ज़ैनब ने पूरी की। अकबर एक दफा कोई ख्वाहिश अपने बाप से कर ले, अकबर तेरा बाबा पूरी करेगा। अकबर अभी पानी मांग लेते ना, बाप ने नहीं दिया, अकबर कुछ मांगो हुसैन पूरी करेगा। अकबर ख्वाहिश बताओ, अकबर रो के कहते बाबा इमाम हो हाँ मेरे लाल, साहिब एजाज हो हाँ मेरे लाल, बाबा मोजज़ा दिखा सकते हो हाँ मेरे लाल। अकबर ने कहा सारी ख्वाहिशें मर गई बाबा, बस एक ख्वाहिश है। अकबर कौन सी ख्वाहिश? नौजवानों अल्लाह तुम्हारी बहनों को सलामत रखे, ओ मेरी बहनों अल्लाह तुम्हारे भाइयों को सलामत रखे। अकबर ने रो के कहा बाबा एक ख्वाहिश, अरे जब मदीने से चला था सोहरा से वादा किया था बैल लेने आऊंगा, बाबा मुझे सोहरा दिखाओ, बाबा मैं सोहरा देखूंगा। कयामत आ गई ज्यादा रो, कयामत। हुसैन ने उंगली उठाई, अकबर उंगलियों के दरमियान देख, नजर आई सोहरा? नहीं बाबा। हुसैन फिर कहते अच्छा मजार रसूल पे देख, नजर आई सोहरा? नहीं बाबा। अच्छा अकबर मम्मा की कब्र पे देख, नजर आई सोहरा? नहीं बाबा। हुसैन रोए, रो के कहते अच्छा अकबर जहां से तू सवार हुआ था उस मकाम पे देख, सोहरा नजर आई? अकबर ने गौर से देखा, कहा बाबा सोहरा नहीं है। हुसैन कहते फिर है कौन? कहे एक ज़ईफा कमर खमीदा बाल सफ़ेद मर्ज़िया पर तिल ए जाने वाले वादा करके। अल्लाह हू अकबर, जज़ाकुमुल्लाह। रो चुके आप आज़ादारो, रवायत कहती लाश अकबर हुसैन खैमे में लाए, ज़ैनब ने मर्सिया पल दिया, तुम मर गए मैं मर न गई साथ तुम्हारे, है मेरे दिल में मेरे जानी मेरे प्यारे, तुम भी न रहे ओ मोहम्मद भी सितारे, अब कौन उठाएगा जनाजे को हमारे। अरे आराम बहुत कम मेरी किस्मत में लिखा था, पीरी में ये माता मेरी किस्मत में लिखा था। अल्लाह रो चुके आप, नहीं पढ़ता तफसीर, मगर अजीजाने गिरामी हुसैन अकबर की मैयत ले आए, बैल हो चुका, लैला रो चुकी, ज़ैनब रो चुकी। अब अकबर का जनाजा उठाने के बाद 53 बरस का हुसैन, रवायत कहती आलम यह है कि कमर झुक चुकी है, बिनाई दम तोड़ चुकी है। हुसैन नरगए आदा में इस अंदाज से, कभी दाईं तरफ ठोकर खाते हैं कभी बाईं तरफ ठोकर खाते हैं, ठोकरे खाते हैं हुसैन और जबान पर कलमा जारी है, हल मिन नासिर यंसुरना हल मिन दुगैसिन दुगैसुना हल मिन बाईन जयुना। कोई है जो मेरी नुसरत को आए, कोई है जो मेरी मदद को आए, कोई है जो मेरी इस्तेआनत कर दे। नौजवानों आदमी कितना गरीब होता है कि जब मदद को पुकारता है, जब सारी हसरतें दम तोड़ देती है। हुसैन ने हर एक को बुलाया, रवायत कहती शहदा के लाशे तड़पे हैं, हुसैन खैमे में आए तो रोने की आवाज, बैल क्या कोई बच्चा प्यास से मर गया? का नहीं, आपकी आवाज में इतना दर्द था कि असगर ने अपने को झूले से गिरा दिया। बाजादारों ने सुनना था, हुसैन ने कहा लाओ मैं उसका मिजाज समझता हूँ, मैं पानी पिला के लाता हूँ। दामने इमाम असगर को लपेटा, लेके फौज आदा के सामने आए। हुसैन ने 6 माह के बच्चे को दिखा के कहा ज़ालिमो अगर तुम्हारे नजदीक मैं खतावार हूँ तो मेरे इस बच्चे ने क्या बिगाड़ा है, इसकी माँ का दूध खुश्क हो गया है, इसे जरा सा पानी पिला दो। आवाज आई पानी न मिलेगा। हुसैन ने कहा अगर ये समझते हो कि इसके बहाने मैं पानी पी लूंगा तो लो इसे जल्दी जमीन पर लिटा देता हूँ, आके अपने हाथ से पानी पिला दो। हुसैन ने असगर को लिटाया, असगर माइये बेआब की तरह तड़पने लगे मगर कोई पानी देने ना आया। आवाज आई हुसैन अगर सारी दुनिया पानी पानी हो जाए
तो भी एक कतरा पानी न मिलेगा। मैं यह सुनना था तड़पते हुए असगर को उठाया, क्या मेरे लाल इज्जत खुदा के फर्जंदो बता तो दो कि कितने प्यासे हो। यह सुनना था बशीर ने अपनी सूखी जुबान पपड़ाए होठों पे फिराई, भले वो मंजर था सैंदिल फौज रोने लगी। भले सुनना था कि उर्मिला के आवाज दी गई इख्ता कलामल हुसैन चिल्ले कमान में तीर जोड़ा, अब जो तीर चला तो रवायत का जुमला है मिनल हुस्ने एलाल हुस्ने मिनल हुस्ने एलाल हुस्ने मिनल हुस्ने एलाल हुस्ने। अरे तीर ऐसा चला कि असगर इस काल से उस काल शहीद। अल्लाह हू अकबर। असगर का इस कान से उस कान तीर हुसैन के बाजू में पैवस्त। हुसैन ने देखा कि असगर के गले से चुल्लों का खून गिरा, हुसैन ने चुल्लों में लिया। आसमान ने मना किया, जमीन ने इनकार किया, तुम्हारे गरीब मौला ने मजबूर होकर चेहरे पे मला आवाज दी, नाला ये उम्मत ने हश्र किया है, नाला ये हाल हुसैन का देखो। अगर वो रवायत का फकरा है, हुसैन ने तीर निकालना चाहा, रवायत कहती तीर के साथ साथ असगर उठे चले आ रहे हैं। हुसैन तीर निकालते जाते हैं, तीर के साथ साथ असगर उठे चले आ रहे हैं। गरीब बाप रो के कहता असगर अपने बाप का इम्तिहान ना ले बेटा, असगर तीर निकाल ले देते। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अक्सर जाकिरीन ने पढ़ा असगर ने जुबाने बेजुबानी में कहा बाबा अच्छा ये बात है तो आप तीर निकाल लो मैं सांस ना लूंगा। अज़ादर जुमला समझ गए, हुसैन ने तीर निकाला असगर के रो पर बात, हुसैन ने मातम किया आपकी नजरों के सामने बेशेर का गहबारे के शबे बाल असगर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ओ अज़ादारो जरा इस गहवारे को गौर से देख लेना, देखिए कैसे छोटा सा तकिया रखा है, उसी तकिए के सामने एक छोटा सा कुर्ता। आज़ादारो अरे जो भी औलाद है इस गहवारे से दुआएं मांगे, मौला उन लोगों को नेमत औलाद से सरफराज फरमाए। असगली असगर के तुफैल में आज़ादारो आप देखे क्या कयामत गुजरी है। हुसैन चांद से बच्चे को लेके आए, आने के बाद खैमे के दर पर है, अभी आगे बढ़ रहे हैं पीछे हट रहे हैं, सात मरतबा आगे सात मरतबा पीछे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रज़म बक़ज़ाई तस्लीम अल-अम्र। मियां ने असगर को खैमे में दे दिया, माँ ने कोराम किया, बहन ने मातम किया। तफसील नहीं पढ़ा हो, रवायत कहती है असगर को हुसैन ने दफन कर दिया। नन्ही सी कब्र खोद के असगर को गाड़ के शब्बीर उठ खड़े हुए, दामन को झाड़ के अब हुसैन करे तो क्या करे, सब मारे गए असाब शहीद अंसार शहीद गोद के पाले फिदा हो गए। अज़ादारो अब इतना गरीब मौला तुम्हारा खैमे में आया, आके कहता रुकैया कुलसूम जैनब ओ माँ की बूढ़ी कनीज फिजा तुम सब पर हुसैन का सलाम। बाज़ादारो बस दो ताबूत है भैया, जुमला सुन ले मजलिस तमाम करो, एक घंटा मुझे पढ़ते हुए हो गया, मैं तमाम कर रहा हूं वक्त नहीं है मेरे पास। अज़ादारो रवायत कहती हर एक को सलाम किया, बहनों ने हुसैन का आखिरी सलाम कबूल किया। तारीख कहती उस वक्त खैमे के अंदर हुसैन की सात बहनें मौजूद थी। बहनों की आवाज आई भैया हम बहनों की ख्वाहिश है कि हम बहनें एक हल्का सा बना लेते हैं, आप लम्हे भर के लिए हल्के में आ जाए, हम आपको आखिरी नजर देखना चाहते हैं। हुसैन की सात बहनों ने हल्का किया, हुसैन हल्के के दरमियान खड़े हो गए। थोड़ी देर न गुजरी हुसैन ने जैनब का हाथ पकड़ा, हल्के को तोड़ के आगे बढ़े, चेहरे वाली बहन का लेसर ले पड़ गए। ए भैया अरे किसके सहारे। रवायत कहती है हुसैन ने जैसे ये जुमला सुना का जैनब तुम्हें खुदा पे छोड़ा, जैनब एक एहसान कर दो बहन। भैया किस एहसान की बात कर रहे हैं,
कलेजा इतना जख्मी हो चुका है, अब मेरे अंदर ताबा जब्त नहीं है कि मैं अपने बेटे से मिल सकूं। ज़ैनब हो सके तो सब जान से रुखसत करा दो। भाई का हाथ थाम के बहन चली, बीमार के खेमे का पर्दा हटाया, सज्जाद को हिला हिला के कहती, सज्जाद देख कौन आया है। अब बेटा आँख खोलो, कौन है? बीमार ने आँख खोली तो बाबा को पहचाना नहीं। क्यों? इसलिए कि चेहरे पे असगर का खून, सारा बदन जख्मों से चूर। कहा, बाबा ये क्या हो गया, ये कपड़े पे खून कैसा? कहते, इस वास्ते कपड़े ये मेरे खून से भरे हैं, दम तोड़ के ये सब मेरी गोदी में भरे हैं। सज्जाद ने तलवार मांगी, असा मांगा का तकिया करूंगा, तलवार से जात करूंगा। हुसैन कहते, नहीं लाल, तुम बीमार हो, बीमार से जिहाद साकित है। मेरे लाल, जब कैद शाम से छूट के मदीने जाना तो मेरे शियों को मेरा सलाम कहना, कहना कि जब कभी ठंडा पानी पिए तो गरीब करबला, करबला वालों की प्यास याद करे। जब किसी गरीब का हाल सुने तो मुझ पर रो ले। अज़ादारो हुसैन ने आपको सलाम कहा है, सलाम। अब आजीजो, रो के आप भी हुसैन को सलाम कीजिएगा, वादा करिएगा, बचे जो अगले बरस हम और ये हम फिर आए, जो चल बसे तो ये अपना सलाम है आखिर। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अज़ादारो, हुसैन ने वसीयत कर दी। मेरे अनीस ने बयान किया, हुसैन फरमाते हैं, बस एक वसीयत रहे याद है मेरे जानी, करना न फरामोश मेरी तिश्ना दहानी। 36 पहर गुजरे है, पाया नहीं पानी, पानी भी जो दे बाद मेरे जुल्म के पानी। तुम फातिहा पापा का दिला दीजिए बेटा, और थोड़ा सकीना को पिला दीजिए बेटा। कर दी वसीयत, हुसैन आए, घोड़े पर सवार हुए, यमीन और शमाल देखा, कोई नजर ना आया। आवाज दी, मेरे शेरो, मेरे शहजादारो, अरे कहाँ चले गए तुम? आज हुसैन को कोई सवार करने वाला नहीं। रिवायत कहती, नासरा था कोई शाहे करबलाई को, फकत बहन ने किया था सवार भाई को। अज़ादारो हुसैन मैदान करबला में आए, बना की जंग की, पुश्तों के कुश्तों के पुश्ते लगाए, हुक्म उन लोगों की आवाज आई, हुसैन कासिम का वास्ता रुक जाओ, और मैं मोहम्मद का वास्ता रुक जाओ, अब्बास का वास्ता रुक जाओ, अकबर का वास्ता रुक जाओ, असगर का वास्ता रुक जाओ। हुसैन जंग करते जाते थे, कहते थे, जालिमो तुमने मेरे अकबर का कलेजा छेद दिया, तुमने असगर के गले पे तीर मारा, तुमने मेरे भाई के बाजू काटे, तुमने मेरे कासिम को पामाल कर दिया, अब मुझे रोकते क्यों हो? हुसैन जंग करते जा रहे थे कि एक मरतबा आवाज़ें गैबी आई, हुसैन ने तलवार म्यान में रखी, बागी हुई फौजें सुनती, एक जालिम ने दाएं हाथ पे तलवार, दूसरे ने बाएं हाथ पे वार, कलेजे पे पर्चे, पेशानी पे नैसा, आंखों में तीर, फातिमा का लाल घोड़े पर संभल न सका। हुसैन कभी दाई तरफ झुके, कभी बाई तरफ झुके, रवायत कहती घोड़े पर झूमने लगे। मगर अज़ादारो, क्यों हुसैन झूम रहे थे आपको पता है? एक शख्स आगे बढ़ा, हसीन इब्ने नमीर ने हुसैन के दाएं पहलू पे नैजा मारा, दूसरे ने बाएं पहलू पे नैजा, वो अपनी तरफ घसीटता, ये अपनी तरफ खींचता, हुसैन कभी दाएं कभी बाएं। रवायत कहती है, अब जो हुसैन का जनाजा जमीन पे आया तो जनाजा तीरों पे बोला। सुनो अज़ादारो, सुनो, अभी वका हुसैन के जनाजे से पहले अब्दुल्लाह इब्ने हसन का भी ताबूत आएगा। रवायत कहती है, इधर जनाजा तीरों पर मुअल्लक था, खैमे से हसन का यतीम निकला, उसने अपने चचा को आखिरी मंजिल में देखा, क्या देखा? शिर खंजर फेरने वाला है, आपके सामने अब्दुल्लाह इब्ने हसन का ताबूत आ रहा है। बच्चा दौड़ा हुआ आया, शिर का हाथ पकड़ा, ए शेर तेरी बजा मेरी जिंदगी में, मेरे चचा पे खंजर। अल्लाह अकबर। अज़ादारो, हुसैन का लाशा तीरों पर है, शिवर आगे बढ़ा, उसने अपना नजिस कदम रखा, इधर के तीर उधर, उधर के तीर इधर, जैसे ही हसन का यतीम आया, शिवर ने झिड़क दिया,
बच्चा तोरा के जमीन पे गिरा, शिमर आगे बढ़ा, म्यान से तलवार निकाली, हुसैन के सामने हुसैन के बच्चे को जबा कर दिया। हुसैन हालत सजदा में चीखकर, ए शेर मेरे भैया के निशाने। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। रो चुके आप, तमाम हो गई मजलिस। वहां खरी ताबूत है, ताबूत के साथ सुलझना की भी ज़ियारत करिएगा। मगर अज़ादारों, भैया आखिरी जुमला, जिसे जैसे पुरसा देना है दे ले, जैसे रोना है रो ले, बस इतना समझ लो कि तुम्हारा मौला करबला में कितना गरीब हो गया था। अज़ादारों, हुसैन का लाशा जमीने करबला पर आ गया, तीरों पर हुसैन है, मगर अज़ादारों सिर्फ इतने पे दस न चला, जिनके पास पत्थर था वो हुसैन को पत्थर मारते, जिनके पास तलवार थी वो हुसैन पर तलवार बरसाते, जिसके पास कुछ न था वो गर्म रेत उठा उठाकर हुसैन के जख्मों पे फेंकता, हुसैन सजदे में तड़पते जाते। अज़ादारों, रवायत कहती है वो वक्त आया कि मुश्ते करबलाए खाक, हुसैन ने अपनी मुश्त में करबला की खाक ली, सजदे में सर रखा, सुबहाना रब्बियल आला वबी हमदे, सुबहाना रब्बियल आला वबी हमदे। हुसैन के अब सिर्फ लब हिल रहे हैं। अज़ादारों, तीन शख्स आगे बढ़े, एक सनान इब्ने अनस था, एक खूनी था, एक शिमर था। शिमर पूछता, हुसैन जिंदा हो के मर गए? तुम्हारे मौला ने कोई जवाब ना दिया। सनान कहता, मैं पूछता हूं। म्यान से तलवार निकाली, हुसैन की पुश्ते मुबारक पे एक जरबे कारी लगाए, आवाज, हुसैन जिंदा हो के मर गए? तुम्हारे मौला ने कोई जवाब न दिया। बाज़ादारो, कयामत आ गई। शिमर कहता है, तुम क्या समझते हो हुसैन मर गए? नहीं, हुसैन अपने मामा का दीन पहुंचा रहे हैं, हुसैन सजदा कर रहे हैं, हुसैन नमाज बचा रहे हैं। अगर देखना है कि जिंदा है कि मर गए तो अभी पता चल जाएगा। ओ नौजवानों, अल्लाह तुम्हारी बहनों का पर्दा सलामत रखे। बोले, कह के फौजे आता की तरफ देखा, कहा, ओ लड़ो क्या देख रहे हो? हुसैन मारे गए, अब जल्दी खैमों में जा, इनकी बहनों की चादर। वो सुनना था, हुसैन ने सजदा छोड़ा, ए शेर मैं जिंदा हूं, आ मुझे बात, आ तलवार चला, आ नैजा लगा, आ पर्ची लगा, कयामत आ गई। अरे हुसैन के मुंह पर खोले में पत्थर मारा, शिमर का खंजर चला, फिजाब आवाज, अल्लाह को चला हुसैन बेकर बला आवाज। कयामत आ गई, अज़ादारों कयामत आ गई। रवायत कहते, शिमर का खंजर चला, अज़ादारों हुसैन की आवाज, पहली जन लगी वाह मोहम्मद, दूसरी जन लगी वालिया, तीसरी जन लगी वाह मुस्तफा, चौथी जन लगी वाह फातिमा। रवायत कहती, अब जितनी जरबे लगती हुसैन किसी को भी बुलाते, बफरात कर रोक करके, अब्बास तेरा भाई जबा हो रहा है, हुसैन मारे गए, जुलजला ने अपने पेशा ने खून से तर के पैगाम सुनाया, ए सकीना बाबा मारे गए, तू यतीम हो गए, अल्लाह को तलब से दो बगैर अल्लाह। कहाँ पाएगी
As-salamu alayka ya Aba Abdillah, As-salamu alayka ya Abna Rasulullah, As-salamu alayka wa ala jaddika wa abik, As-salamu alayka wa ala ummika wa akhik, As-salamu alayka ya Abbas, ya Abna Amir al-Mu'minin, السلام عليكم جميعا شهداء كربلاء وأسرى كربلاء السلام عليك رحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس السلام عليك يا أنيس النفوس أيها المدفون بأرض طوس السلام عليك يا مغيث شيئتي والزوار في يوم الجزاء روحي وجسمي لك الفداء
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم مولانا صاحب العصر والزمان الأمان الأمان والأمان من فتنة الزمان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا مظهر الإيمان السلام عليك يا إمام الإنس والجان السلام عليك يا إمام زماننا هذا عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك واجعلنا من أعوانك وأنصارك السلام عليك ورحمة الله وبركاته سب سے پہلے ہم اپنے جو گرافر ہیں یعنی گراف ایجنسی کا شکریہ ادا کرتے ہیں خاص کر کے ابو ذر صاحب کا کہ وہ ہمارے اس پروگرام کو چپے چپے پہ نظر رکھتے ہیں اور اس سے اسی سے ہم کو یہ پتہ بھی چلتا ہے اگر ایک طرف یہ پوری دنیا میں یہ پروگرام کو عام کرتے ہیں اس پروگرام کو نشر کرتے ہیں پوری دنیا میں ابو ذر صاحب اور گراف ایجنسی کے ذریعے سے دوسری جانب اسی سے ہم کو یہ بھی پتہ لگتا ہے کہ ہمیں کیا کمیاں رہ گئیں عزاداروں کی کیا خدمت کرنا ہے میں شکر گزار ہوں گراف ایجنسی کا اور ابو ذر صاحب کا کہ یہ چپے چپے پہ نظر رکھے اور اس پروگرام کو پوری دنیا میں نشر کر رہے ہیں